देखो, लकड़ियों को काटकर कागज बनाया जाता है, ये तो सब जानते हैं, लेकिन पढ़ने लिखने के लिए इस्तेमाल होने वाली कॉपी कैसे तैयार की जाती है, चलिए जानते हैं। दोस्तों, कॉपी बनाने के लिए सबसे पहले सादा कागज फैक्ट्री से लाया जाता है। फिर इस कागज को इस मशीन में डाला जाता है जो उस पर लाइनें प्रिंट करती है। इसके बाद इन कागजों को एक एक करके कॉपी के आकार में मोड़ा जाता है। फिर कुछ इसी तरह कॉपी के कवर भी तैयार किए जाते हैं। अब इन कागजों को एक एक करके कवर के अंदर डाला जाता है। फिर इस मशीन से कॉपियों को सिलाई करके जोड़ा जाता है और लास्ट में मुड़े हुए पन्नों को खोलने और परफेक्ट शेप देने के लिए उनकी